हेलो फ्रेंड्स, आज मैं लेकर आया हूँ 4440 एम्पलीफायर के बारे में। इसमें मैं आप लोगों को बताऊंगा नॉइज़ प्रॉब्लम के बारे में, जितने भी नॉइज़ प्रॉब्लम होती होंगी। और इसमें अगर आप वॉल्यूम को बढ़ाते हैं, मैं सारी चीज़ अभी आप लोगों को दिखाऊंगा प्रैक्टिकल करके, और इसका सॉल्यूशन मैं बताऊंगा A to Z। सबसे पहले आप इसका प्रॉब्लम सुन लीजिए, उसके बाद से मैं डिस्कस करता हूँ। ओके, और दूसरा चैनल का ये है, ये था फर्स्ट चैनल का इस स्पीकर का, और दूसरा चैनल का ये पोटेंशियोमीटर वॉल्यूम का। ओके, अभी आप लोगों को दिखाई दिया होगा कि साउंड से ज़्यादा, म्यूज़िक से ज़्यादा नॉइज़ की प्रॉब्लम है। मतलब कि म्यूज़िक से ज़्यादा नॉइज़ ही आ रही है। तो हम लोग इसको कैसे रिमूव करेंगे? सबसे पहले मैं आप लोगों को बता दूं, इसमें आपको जो है A to Z सब चीज़ रिमूव हो जाएगा, जितने भी सारे। सबसे पहले आप न्यू जब 4440 एम्पलीफायर खरीदते होंगे तो ऐसा ही प्रॉब्लम आप लोगों को फेस करना पड़ता होगा। चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करता हूँ। उससे पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करता हूँ कि अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर लेना, और नोटिफिकेशन को आप ज़रूर प्रेस करना, क्योंकि नोटिफिकेशन नहीं आएगी तो आपको कोई भी न्यू वीडियो की अपडेट्स नहीं मिल पाएगी। तो देखिए, सबसे पहले इसको क्या करना है, हम लोगों को देखना है कि इसके बास और ट्रेबल, जिस चैनल पे हम लोग बना रहे हैं उसके बास और ट्रेबल के वायरिंग को हम लोगों को सोल्डिंग कर लेना है, क्योंकि इसी के कारण से मुझे फेस करना पड़ा। लेकिन इसके जो है बहुत सारे स्टेप्स और फिर बहुत सारे फैक्टर्स मैटर करता है। जैसे कि अगर आप इस पे पावर सप्लाई ज़्यादा दे दें, जैसे कि इसका एम्पियर ज़्यादा एम्पियर वाले ट्रांसफार्मर से दे दें। अगर आप इस पे 12 वोल्ट 3 एम्पियर का और 1.5 एम्पियर का देते हैं ट्रांसफार्मर, तो यह वर्क करेगा। और अगर आप इससे ज़्यादा 4 एम्पियर 5 एम्पियर का दे देंगे तो इस तरह का प्रॉब्लम आप लोगों को फेस करना पड़ सकता है। और दूसरी बात है कि IC ख़राब हो जाने पर भी ऐसा होता है। और फिर अगर आपको और भी नॉइज़ प्रॉब्लम या फिर कोई भी डिस्टर्बेंस ये है इस तरह की, तो मैं पहले भी वीडियो बना चुका है, लेकिन खासकर इसी के डिस्टर्बेंस के लिए मैं बनाया हूँ। और भी अगर डिस्टर्बेंस आपको होती है साउंड में, तो आप आई के बटन में दिए हुए लिंक पर क्लिक करके देख सकते हैं, और डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दिया हुआ है, आप वहाँ पर जा करके देख सकते हैं। चलिए इसका मैं सॉल्यूशन करता हूँ। जैसे कि देखिए, एक है बास का, एक है ट्रैवल का। ओके, तो मैं बास और ट्रैवल का क्या करता हूँ, इन तीनों को हम लोगों को कुछ नहीं करना है, बस इन तीनों को पोटेंशियोमीटर में सोल्डिंग कर देना है। उसके बाद से इसके साउंड को हम लोगों को चेक करके देखना है। मैं दिखाऊँगा आप लोगों को। जैसे ही मैंने कल चेक किया तो साउंड की प्रॉब्लम जो है वो थोड़ा सा भी जो है नहीं आ रही थी। अभी मैं आप लोगों को दिखाऊंगा। जैसे कि देखिए, ये भी मैं सोल्डिंग कर देता हूं, और फिर सिंगल चैनल, केवल एक ही चैनल का मैं सोल्डिंग करके दिखाऊंगा, और दूसरे चैनल में नॉइज़ आती रहेंगी, और जो जिस चैनल में मैं सोल्डिंग करूंगा उस चैनल में जो है बंद हो जाएगी नॉइज़। आप देखना। ओके, तो मैं हालांकि मैं वायरिंग करने नहीं बताया हूँ, लेकिन आने वाली वीडियोस में बताऊंगा। इसी कारण से मैं नहीं बता पा रहा था, तो मैं अब अभी बताता हूँ। इसका सॉल्यूशन मुझे मिल गया है, देखना अब। ओके, ये सारे वायर मैं सोल्डिंग कर चुका हूँ, अब देखना अब। ओके, मैं वॉल्यूम बढ़ाता हूँ इस चैनल का। सरकार विकास की जोर पकड़िए। तो आप देख रहे होंगे इसमें नॉइज़ कम हो गई है, और दूसरे चैनल में देखना अभी आपको नॉइज़ बहुत ही दिखाई देगी। ओके, देख सकते हैं आप दूसरे चैनल में जो घर की आवाज़ आ रही है वो नॉइज़ प्रॉब्लम है, और इस पे जो है रिमूव हो चुकी है। आप देखना। सबको समझना होगा कि माओवादियों के फायदे के लिए विकास में बाधा डालना है।
तो इस चैनल में जो घर की आवाज़ थी वो रिमूव हो चुकी है और मैं दूसरे चैनल में भी आप लोगों को सॉल्विंग करके दिखाता हूँ उसमें भी दूर होती है या फिर नहीं। तो फ्रेंड्स इस चैनल के एम्पलीफायर का मैं बास टेबल के वायर को खोल दिया हूँ और फिर मैं जो दूसरा चैनल का वायर का जो बास टेबल था उसको मैं सॉल्विंग कर दिया हूँ और मैं अभी आप लोगों को चेक करके दिखाता हूँ। ओके, जैसे कि देखिए इसका ये वॉल्यूम है, इसमें नॉइज़ अभी आ रही थी है ना, तो अभी सुनना आप देखना इसमें भी नॉइज़ आ रही है कि नहीं, आप देखना अभी आप लोगों को क्लियर हो जाएगा। देखिए तो आप देख सकते हैं इसमें भी नॉइज़ जो है बहुत ही कम हो गई है, बहुत ही क्या इसमें नॉइज़ ही नहीं आ रही है। मैं अभी आप लोगों को इसका बास और टेबल भी बढ़ा करके दिखाता हूं, जैसे कि इन दोनों वायर में मैं अभी सोल्डिंग किया हूं और इन दोनों में मैं पहले किया हुआ था। ओके, तो फिर देखना अभी बास टेबल में बढ़ाऊंगा। जावेद अख्तर का लिखा हुआ गाना हम आपको सुनाते हैं। फिल्म का नाम है नमस्ते इंग्लैंड। आवाज राहत फतेह अली खान की है और संगीत है मनन शाह का। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं आप इसमें से जो नॉइज़ है वो पूरा के पूरा क्लियर हो चुका है। मैं जब ये 4440 एम्पलीफायर का न्यू खरीदा तो मैं समझा कि ये ख़राब है, लेकिन नहीं, जब मैंने इसको बनाया तो पता चला कि ये ठीक ही है, लेकिन इस तरह से होता है। तो फिर मैं सोचा कि आप लोगों को भी बताना चाहिए, आप लोगों को भी बहुत सारे ऐसे प्रॉब्लम्स फेस करने पड़ते होंगे। तो गाइस ये वीडियो आप लोगों के लिए कैसी रही और कैसी लगी ये वीडियो आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना मुझे। और अगर ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर देना और अपने फ्रेंड्स के साथ भी इस वीडियो को शेयर कर देना। और अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कर ला। थैंक यू गाइस, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।